शेर और चूहे की कहानी। एक दफा का जिक्र है कि एक जंगल में एक शेर की बादशाहत थी। एक दिन शेर खाना खा के दरख्त के नीचे सो गया। चूहे ने ये देखकर शेर के ऊपर खेलने का सोचा। चूहे ने सोते हुए शेर के इर्द गिर्द उछलना कूदना शुरू कर दिया और उसकी दुम से खेलने लगा। शेर गुस्से में गुर्राते हुए नींद से जाग गया। उसने अपने बड़े से पंजे में चूहे को दबोच लिया। चूहे ने बड़ी कोशिश की लेकिन छुड़ा न सका। शेर ने चूहे को खाने के लिए बड़ा सा मुंह खोला और ये देखकर चूहा बहुत डर गया। मुझे न खाए, बस इस बार मुझे माफ कर दे, बराए करम मुझे जाने दे, मैं आपका एहसान कभी नहीं भूलूंगा और शायद एक दिन मैं आपके किसी काम आ सकूं। शेर चूहे की ये बात सुनकर इतना मुतासिर हुआ कि उसने अपने पंजों में से उसको फौरन छोड़ दिया। शुक्रिया बादशाह साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, मैं आपके साथ कभी नहीं भूलूंगा। तुम बहुत खुशकिस्मत हो मेरे दोस्त कि मैं अभी भूखा नहीं हूँ। अब जाओ, आइंदा मुझे तंग मत करना वरना मैं तुम्हें खा जाऊंगा। कुछ दिनों के बाद शेर जंगल में घूम रहा था। शिकारियों ने शेर को पकड़ने के लिए जाल बिछाया। शिकारी दरख्त के पीछे छुप गए और शेर का इंतजार करने लगे। जैसे ही वो जाल के करीब पहुंचा, उन्होंने रस्सियां खींचकर शेर को पकड़ लिया। शेर घुर्राने और खुद को छुड़ाने की कोशिश करने लगा। शिकारियों ने जाल को मजबूती से बांध दिया। वो पिंजरा लेने वापस गांव गए जिसमें शेर को ले जा सके। शेर जोर जोर से घुर्रा रहा था, उसकी धार चूहे और जंगल के तमाम जानवरों ने सुन ली। लगता है बादशाह सलामत मुश्किल में है, मुझे उनका एहसान चुकाना होगा। वो जल्द ही शेर के पास पहुंच गया। बादशाह सलामत, घबराइए नहीं, मैं आपको मदद करूंगा। वो जाल पर चढ़ा और अपने तेज नुकीले दांतों से उसे काटना शुरू कर दिया। आखिरकार उसने शेर को आजाद करा दिया। शेर को एहसास हुआ कि एक छोटा सा चूहा भी आपकी मदद कर सकता है। शुक्रिया शुक्रिया नन्हे चूहे, तुमने जंगल के बादशाह की जान बचाई है। अब तुम आजाद हो और इस जंगल के शहजादे हो। शुक्रिया बादशाह सलामत, चलें फिर मिलेंगे। कहाँ जा रहे हो, क्या तुम मेरे साथ फिर से नहीं खेलोगे? नन्हे चूहे ने उसके पीठ पे उछलना कूदना और उसकी दुम के साथ खेलने लगा। कुछ देर बाद शिकारी शेर को ले जाने के लिए एक बड़ा सा पिंजरा लाए। इतने में शेर और चूहा शिकारियों के पीछे भाग गया। शेर की जोर की धार ने शिकारियों को डरा दिया और वो दम दबा के भाग गए। शेर और चूहा हमेशा के लिए अच्छे दोस्त बन गए।